ये गाड़ी की जगह ध्यान रखना। राहुल देख भाई मेरे पास चले नीचे। काफी सही है भी। चले नीचे वहाँ चले सबसे अलग एक्सट्रीम लेवल बर्फ है गाइस। भाई तेरी कसम यार सांस तो एकदम से बंद हो गई यार। लोग तो आ ही नहीं रहे ऊपर, हम तो और ऊपर जाएंगे। ऐसा मत करो मेरी जान। जा रहा हूँ ले राहुल कैमरा पकड़ियो। मौसम तो ऐसा लग रहा है दिल गार्डन गार्डन हो रहा है। हेलो अरे कूद। ओह गॉड, एक बार दिला दे। फेंक उस पे फेंक। आराम से आ जाओ। मैं आराम से थक मत इतना। थोड़ा सा और आगे फेंक। थोड़ा सा और आगे। भाई मुझे माफ कर दो। ओए मार, मैं बॉल मारूंगा। थोड़ा दूर से मारना। सफेद कपड़ा ऐसा मत करो मेरी जान। अच्छा असंभव। ये उठा फेंक। कर रहा हूँ बंद। यही होता है जब बर्फ में आ जाओ, आपको कोई अंदाजा ना हो। ठीक है, यहाँ तो गए, अब ऐसी हटी हुई है क्या बताएं। कुछ खाने पीने का लेके आया करो यार साथ में, यहाँ कुछ कर नहीं पा रहे। समझा करो। वीडियो बनाइयो वहाँ से गिरता हुआ है ना। देखो गाइस एक्सपेरिमेंट। चल जा चल। बहुत नाइस। बॉस चालू है वो नेटवर्क आते तो फिर तो भी गाना बजा देता ना। डाउन। देखो ऐसा होता जब तुम भाइयों के साथ आते हो। सफेद कपड़ा ऐसा मत करो मेरी जान। अच्छा चेकर नीचे से चेकर। अरे वो देखो